नमस्कार दोस्तों सबसे पहले कलाम अन्थन को उसके पहले लेटर्चल फेस्टिवल और एक साल पूरे होने पर बढ़ाई देता हूँ और आप सब का इस्तिपाल करता हूँ बात यहाँ से शुरू करता हूँ कि एक मतला और चंद शेर आपकी नजर करता हूँ जैसे जैसे सफर आगे बढ़ेगा देखेंगे क्या कहते हैं कि आज आज एक तामीर करना चाहता हूँ कि आज एक तामीर करना चाहता हूँ मैं गजल तस्वीर करना चाहता हूँ कि आज एक तामीर करना चाहता हूँ मैं गजल तस्वीर करना चाहता हूँ और हैं तजुर्बे इश्क के जिन जिन खतों में कि हैं तजुर्बे इश्क के जिन जिन खतों में आपकी जागीर करना चाहता हूँ के हैं तजुर्बे शुक्रिया के हैं तजुर्बे इश्क के जिन जिन खतों में हैं तजुर्बे इश्क के जिन जिन खतों में आपकी जागीर करना चाहता हूँ दिन के सूरज को पसीने से भिगा कर दिन के सूरज को पसीने से भिगा कर चांद सी तासीर करना चाहता हूँ दिन के सूरज को पसीने से भीगा कर चांद सी तासीर करना चाहता हूँ चांद सी तासीर करना चाहता हूँ और तीर क्या तीर क्या जो बस जहन में घर बसा ले के तीर क्या जो बस जहन में घर बसा ले पार दिल के तीर करना चाहता हो ऐसे ही चंद मिश्री और समात फरमा लें कि कहा कि शगल उनका मनाया जा रहा है कि शगल उनका मनाया जा रहा है सितम हर रोज ढाया जा रहा है और छुपा है अबर में गर्चांद जालिम बदन किसे छिपाया जा रहा है एक मतला और चंद शेर एकदम ताजे कहता हूँ आशिश भाई आपके नजर करता हूँ कि गीत गजल है या फिर एक रुबाई हिचकी कि गीत गजल है या फिर एक रुबाई हिचकी बिरहा के मौसम की है शेहनाई हिचकी कि गीत गजल है या फिर एक रुबाई हिचकी बिरहा के मौसम की है शेहनाई हिचकी कि भोर तलक दो चार रफी के नग में सुनकर रह रह कर हमने कल दोराई हिचकी और हिचकी आई लब पर तेरा नाम तो आया हिचकी आई लब पर तेरा नाम तो आया मानो अपने रिष्टों की सचाई हिचकी कि मानो अपने रिष्टों की सचाई हिचकी और मैं जहर की गोली बस खाने ही वाला था हासल गजल शेयर पेश करता हूँ मैं जहर की गोली बस खाने ही वाला था माने मुझको याद किया और आई हिचकी मैं जहर की गोली बस खाने ही वाला था माने मुझको याद किया और आई हिचकी माने मुझको याद किया और आई हिचकी एक हुक्म हुआ है आशिश भाई के तरफ से तो एक मतला दो चार शेर उसके सुन लें के तीर तलवार कटारें के तीर तलवार कटारें न तो भाले कम थे के तीर तलवार कटारें न तो भाले कम थे हमने मैदान में प्यादे ही उतारे कम थे के तीर तलवार कटारें न तो भाले कम थे हमने मैदान में प्यादे ही उतारे कम थे और कम मिला है के जियादा कम मिला है के जियादा ये बहस है ही नहीं शेर सौपता हूँ मैं आपको कम मिला है के जियादा ये बहस है ही नहीं हमने ही हाथ तेरे दर पे पसारे कम थे कि कम मिला है कि कम मिला है के जियादा ये बहस है ही नहीं कम मिला है कि जियादा ये बहस है ही नहीं हमने ही हाथ तेरे दर पे पसारे कम थे और ऐ अमीरी तेरी महमान नवाजी देखी फिर सौबता हूँ शेर आपको हिफाज़त कीजिएगा कि ऐ अमीरी तेरी महमान नवाजी देखी एए अमीरी तेरी महमान नवाजी देखी चमचमाती हुई थाली थी निवाले कम थे एए अमीरी तेरी महमान नवाजी देखी एए अमीरी तेरी महमान नवाजी देखी चमचमाती हुई थाली थी निवाले कम थे और इसकदर जंग में भी हमने निभाई यारी इसकदर जंग में भी हमने निभाई यारी तीरतो खूब थे तरकश में चलाए कम थे तुम को इजहार महबबत पे नकारा कासे था मक्ते का शेर सौप रहा हूँ हिफाज़त कीजिएगा दुआउं से नवाज दीजिएगा कि तुम को इजहार महबबत पे नकारा कासे क्योंकि तुम उनके मुताबिक तो कुवारे कम थे क्योंकि तुम उनके मुताबिक तो कुवारे कम थे एक गजल एक मतलए चंद शार मैं तरवनुम से पेश करके पनी जगा लेता हूँ बात गर्बन ही नहीं पाए सवाली बनके बात गर्बन ही नहीं पाए सवाली बनके तो करो बात जमाने से कुलहाडी बनके तो करो बात जमाने से कुलहाडी बनके और यहां बैठी तमाम बेहनों को शेर सौपता हूँ है नया दौर नई सोच तो लड़कर देखो है नया दौर नई सोच तो लड़कर देखो लड़कियों वर न मिला क्या है रुदाली बनके नौजवानों जो करो सोच समझ करकर ना नौजवानों जो करो सोच समझ करकर ना कल सिखाओगे यही बात कहानी बनके कल सिखाओगे यही बात कहानी बनके एक आज के दौर के सच्चाई कहने की कोशिश करी अगर बात आप तक पहुँच जाए तो आपकी बात मुझे तक पहुँचनी चाहिए मैं शेर पेश करता हूँ कल सिखाओगे यही बात कहानी बनके ये गुनाहों को छिपाने का नया नुस्खा है ये गुनाहों को छिपाने का नया नुस्खा है जिन्दगी काट लो बस पीर पुजारी बनके ये गुना हो को शुक्रिया नवाजिश नवाजिश ये गुना हो को छिपाने का नया नुस्खा है जिन्दगी काट लो बस पीर पुजारी बनके देख तूफान से लड़ने से ये बहतर होगा साथ दरिया के बहें उसकी रवानी बनके साथ दरिया के बहें उसकी रवानी बनके अपनी आँखों में लहू दिल में शरारे भर लो कौन कह पाया गजल सिर्फ सियाही बनके कौन कह पाया गजल सिर्फ सियाही बनके अपने करतब के लिए भीड जुटाले कासिद यह असल में एक दर्थ था शायर को आज के समय में लिखना भी खुद पड़ता है परोसना भी खुद पड़ता है सब कुछ खुद करना पड़ता है प्रमोट भी खुद करना पड़ता है तो यह दर्थ था शेर में बनकर शेर बनकर के वो जुबा पर आगया रहमत हुई मैं मकतब सौपता हूँ आपको आज की शाम का आखरी शेर है मेरा दुआउं से नवाज दे अपने करतब के लिए भीड जुटाले कासिद अपने करतब के लिए भीड जुटाले कासिद शेहरे मश्गूल में रोएगा मदारी बनके शेहरे मश्गूल में रोएगा मदारी बनके तो करो बात जमाने से कुलहाडी बनके शेहरे मश्गूल में रोएगा मदारी बनके तो करो बात जमाने से कुलहाडी बनके शुक्राइब इंधंगी बनके